जब भजन में रुचि होगी तो मोबाइल में क्या देखे, सब झूठी बातें हैं। कोई सीरियल है, कोई सिनेमा है, कोई नौटंकी, सब झूठी बातें। क्या देखना है उसमें, केवल समय नष्ट करना। और इतना सामग्री मोबाइल में है कि अगर 24 घंटा लगे रहो तो लगे रहो। फेसबुक है और कौन, हाँ इंस्टाग्राम, जो क्या, हाँ ये सब इसी में लगे रहो, इसी में। पहले मैं चलाता था फोन बहुत, बाद में मैंने अपने चैनल सब्सक्राइब किया।